अरे क्या लगता है इस बार वो बंदा काम कर लेगा? और जितनी उसे ट्रेनिंग दी इस बार मुझे पक्का यकीन है कि वो कर लेगा। अरे पिछली बार भी तुमने ऐसे ही कहा था। अरे उस्ताद पिछली बार उससे काम नहीं हो पाया था, लेकिन इसको बहुत ट्रेनिंग दी है मैंने। चल ठीक है, जब काम हो जाए तो मुझे बताना, गाड़ी तैयार करके बैठा हूँ। ठीक है उस्ताद, जो ही काम होता है मैं आपको फोन करता हूँ। उसने कर दिखाया। और उस्ताद जल्दी आ जा, उसने काम कर दिया है। चल ठीक है, तू उधर रुक, मैं अभी आ रहा हूँ। हाँ ठीक है, जल्दी आ जा। तुम्हारा उस्ताद कितनी देर तक आएगा? अरे मेरा उस्ताद आता ही होगा, आज वो हमें बड़ा इनाम देगा। बड़ा इनाम बनता भी है, हमने बड़ा काम किया है। अरे टेंशन मत ले, आज तूने बहुत बड़ा हाथ मारा है। जब उस्ताद देखेगा तो खुश हो जाएगा। और वैसे भी ये माल जब किसी और शहर में बेचेंगे तो हम